ये एलजी की सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। इसको देखने आए हुए थे हम। इसका गियर बॉक्स आप देख सकते हैं, पूरा राउंड मार रहा है, जिससे कि कपड़े धुल नहीं पा रहे थे। पल्सेटर पूरा राउंड मार रहा था। अब हम उसको पीछे से खोलते हैं। ये आप गियर बॉक्स देख सकते हैं। अब हम ये पीछे से जो होल्स रहते हैं, यहाँ से स्क्रू ड्राइवर को अंदर करके एक एक स्क्रू को खोलते हैं। ये आप देख सकते हैं, एक एक स्क्रू को हम खोलेंगे बखूबी से। ध्यान से बस आप एक एक स्क्रू को संभाल के रखें, क्योंकि ये स्क्रू मिलना मुश्किल रहते हैं इस साइज़ के। एक एक करके स्क्रू खोलते हैं हम। ये देख सकते हैं, हमने नीचे के भी स्क्रू खोल ही लिए हैं लगभग। ये गियर बॉक्स निकाल लिया हमने। ये आसानी से निकल जाता है। ये एलजी का गियर बॉक्स है। आप ये देख सकते हैं, ये मेरे हाथ में ये ख़राब हो चुका है गियर बॉक्स। अब हम इसमें साफ़ सफाई करेंगे। ये साफ़ सफाई करना ज़रूरी है, जिससे कि पानी लीक नीचे साइड को ना हो। ये गंदगी साफ़ करना ज़रूरी होता है। ये गियर बॉक्स आप देख सकते हैं, ये नया वाला गियर बॉक्स है। इसमें हम पुरानी गैसकेट लगा के चेक करते हैं कि ये कटी हुई तो नहीं है, जिससे कि लीक होने का कोई ख़तरा ना हो। ये हम दोनों गैसकेट अब निकालते हैं, दोनों रबर को निकालते हैं हाथ से। अब इसमें वॉन फिक्स लगाएंगे। ये वॉन फिक्स लगाना बहुत ही ज़रूरी होता है, नहीं तो पानी लीक होने का बहुत ख़तरा होता है। याद रखें कि ये वॉन फिक्स पानी वाली जगह पर काफ़ी यूजफुल होता है। इसको लगाना ज़रूरी होता है। इसको लगा सकते हैं आप आसानी से। ये देख सकते हैं, मैंने पूरे राउंड बाई राउंड लगा दिया है वॉन फिक्स। अब इसको हम अच्छे से फिट करते हैं। जहाँ पर गियर बॉक्स लगता है, इसको वहाँ पर हम आसानी से फिट करेंगे। इसकी साफ़ सफाई हमने पहले ही कर ली थी। अब इसको अच्छे से फिट करते हैं। ये बहुत ही आसानी से रबड़ लग जाएगी। ये लग गई। ये देख सकते हैं आप। अब हम गियर बॉक्स पर भी वॉन फिक्स अप्लाई करेंगे। राउंड बाई राउंड उसको अप्लाई करते हैं हम। ये आप देख सकते हैं, ये एलजी का जो गियर बॉक्स है, इसको बहुत ही वॉन फिक्स अच्छे से लगानी पड़ती है, जिससे कि लीकेज का ख़तरा ना हो। वापस से लीकेज होगा तो वापस से गियर बॉक्स ख़राब हो सकता है आपका। इसलिए ये बातों का ध्यान दें। इसको आप आसानी से लगाएं। ये बहुत आसानी से लग जाएगा। एक एक स्क्रू को टाइट कसें। एक एक स्क्रू को आप कसते हैं आराम से। जब ये कस चुका है, इसके ऊपर का वांसर लगाना ना भूलें। एक ये स्टील का वांसर है, इसको भी लगाना ना भूलें। ऊपर से पल्सेटर लगाते हैं हम इस पर। इसको लगाने के बाद इसको टाइट करेंगे। अब हम इसको टाइट कर रहे हैं। इसको अच्छे से टाइट कर दें। याद से इसकी गंदगी साफ़ कर लें पल्सेटर की। उसके बाद ही इसको कसें। इसको हम कस चुके हैं। अच्छा टाइट कर दें इसको। ये टाइट हो गया है। अब इसको हम चालू करते हैं। चालू करने के बाद टाइमर से चालू करते हैं। ये आप देख सकते हैं चलने लगा, बहुत ही स्मूथली चल रहा है, कोई साउंड नहीं है इसमें। इसके पहले बहुत तेज़ साउंड आ रहा था। अब इसमें हाथ से लोड डाल के चेक कर लेते हैं हम। ये ठीक हो चुकी है। थैंक्स फॉर वॉच।